बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। ढेरों दुआओं के साथ उम्मीद करती हूँ सब बखैरियत होंगे। आज हम ऐसी स्पेशल रेसिपी तैयार करेंगे जो कि गर्मियों की मोस्ट फेवरेट रेसिपी बनने वाली है आप सबकी, क्योंकि एक तो ये बनाना बहुत आसान है और दूसरा ये कि ये ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स के साथ नहीं बनती। अगर जस्ट आपके पास प्याज अवेलेबल हों घर में तो आप उससे भी इस रेसिपी को तैयार कर सकते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम इस रेसिपी को स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे मैंने एक बाउल में 2 टेबलस्पून धनिया पाउडर ले लिया है। अब इसमें हाफ़ टी स्पून हल्दी शामिल कर देंगे और इसमें हाफ़ टी स्पून ही रेड चिली पाउडर शामिल करके इसमें थोड़ा सा पानी मिक्स करते जाएंगे और इसका एक फाइन सा पेस्ट रेडी करके इसको हम साइड पे रख देंगे। यहाँ पर देखें आप, मैंने प्याज ले लिए थे। मैंने तकरीबन 8 प्याज लिए थे। यहाँ पर इनको दरमियान से मैंने हाफ़ कर लिया था और एक अदद कट लगा लिया था ताकि जब हम इनको फ्राई करें तो ये अच्छे से फ्राई हो जाए। अब हम इसको गर्म ऑयल में इस तरह से फ्राई करते जाएंगे। आपने इसको ज़्यादा फ्राई नहीं करना, जस्ट 1 से 1.5 मिनट लगेगा। इनको लाइट सा फ्राई करना है आपने, ताकि इनका जो मीठापन है वो बिल्कुल वेस्ट ना हो। आपने इतना फ्राई करना है। यहाँ पर देखें इनकी कंडीशन पिंक कलर की आ गई है। जस्ट हमें ये गुलाबी से कलर ही चाहिए इनका, ताकि इनका जो मीठापन है वो ख़राब ना हो। अब हम इनको निकाल लेंगे और एक्सेस ऑयल को हम रिमूव कर देंगे। यहाँ पर मैंने हाफ़ कप ऑयल ले लिया है। इसमें 1 टेबलस्पून ज़ीरा शामिल कर देंगे, साबित ज़ीरा, और 1 टेबलस्पून सौंफ यूज़ कर रही हूँ मैं। अगर आपके पास घर में कलवंजी हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं 1 टीस्पून के बराबर, और 2 से 3 कड़ी पत्ता शामिल करके इसको हम फ्राई करेंगे ऑलमोस्ट 30 टू 40 सेकंड्स के लिए। जब आप देखें थोड़ा सा इनका कलर लाइट सा होने लग गया और ये ऑयल में ऊपर तैरने लग गए हैं, तो अब यहाँ पर हम इसमें एक अदर चॉप्ड प्याज शामिल कर देंगे। मैंने यहाँ पर लार्ज साइज़ में प्याज लिया था, उसको मैंने चॉप कर लिया था। अब हम इसको फ्राई करते जाएंगे। यहाँ पर देखें मैंने प्याज को थोड़ा सा, जैसे ही इसका कलर चेंज होने लगे, इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल कर देंगे 1 टीस्पून के बराबर। इसको भी हम पकाते जाएंगे आहिस्ता आहिस्ता करके। जब भी आप अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करें, इसको आप कम से कम 2 मिनट ज़रूर दिया करें। ये देखें यहाँ पर मैं हरी मिर्चें शामिल कर रही हूँ। ये फीकी वाली हरी मिर्चें हैं तो मैंने 2 अदद ले ली थी। अगर आपके पास बारीक वाली हरी मिर्चें हों तो क्योंकि वो ज़्यादा तीखी होती हैं तो आप कोशिश करें वो 1 अदद ही शामिल करें आप इसमें, क्योंकि उनमें तीखापन ज़्यादा होता है। और इस तरह से फिर आपके प्याज का जो आप ये रेसिपी तैयार करेंगे उसमें मिर्चें ज़्यादा हो सकती हैं। अब यहाँ पर हमने जो पेस्ट तैयार करके रखा था, ये देखिए मसाले इसमें हमारे बहुत अच्छे से भून चुके हैं। जो हमने मिक्स किया था पानी की वजह से सारा पानी इसने अब्ज़ॉर्ब कर लिया है। तो अब हम इसको शामिल करके ये मसालों को अच्छे से कुक कर लेंगे, भून लेंगे, ताकि इनका भी जो तीखापन है वो ख़त्म हो जाए। मसाले भूनने की निशानी ये होगी कि हमारा जो ऑयल है ये मसाले के ऊपर आ जाएगा। ये मैं 3 से 4 टेबलस्पून के बराबर इमली का पानी ले रही हूँ। आपने इमली पहले से भिगो के रख देनी है, उसका एक्स्ट्रा पल्प आपने रिमूव कर देना है। पानी को आप स्टेन करके किसी छन्नी की मदद से छान कर इसमें शामिल कर दें। यहाँ पर मुझे कुक करते हुए ऑलमोस्ट 2 मिनट हो चुके थे। ये देखिए ऑयल हमारा बिल्कुल ऊपर आ चुका है, मसाला हमारा रेडी है। अब यहाँ पर हम इसमें जो प्याज हमने फ्राई करके रखे थे उसको शामिल करेंगे। प्याज शामिल करके इसको हम अच्छे से हिला लेंगे ताकि मसाला सारा इसके अंदर अब्ज़ॉर्ब हो जाए। और अब आप इसको कवर करके पकने के लिए छोड़ दें ऑलमोस्ट 3 से 4 मिनट के लिए। लेकिन आपने जो फ्लेम है वो बिल्कुल ही लो रखनी है, यानी जिसे हम दम वाली फ्लेम कहते हैं। दम पर आपने रख देना है इसको 3 से 4 मिनट के लिए। और ये देखें बहुत अच्छा सा प्याज वाला सालन बन के हमारा रेडी है। नॉर्मली गर्मियों में हमारा सब्ज़ी खाने को दिल नहीं करता, तो ये एक ऐसी लाइट सी रेसिपी है जो बहुत कम इंग्रेडिएंट्स में और बहुत जल्दी बनकर तैयार होती है।
तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अच्छी लगी हो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अपना फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा और मेरे कुकिंग चैनल कुकिंग व्लॉग्स विद किंज़ा को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। इसी तरह की मज़ेदार रेसिपीज़ देखने के लिए आप मुझे टिकटॉक पर भी फॉलो कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अपने प्यारों का ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।